गुड मॉर्निंग गाइस, हम निकल पड़े हैं फॉर अनदर लोकल टेस्ट रन। अपना व्लॉगिंग का जो सेटअप हमने बनाया है काफ़ी अच्छा टेस्ट हो गया था लास्ट टाइम। एक और टेस्टिंग करेंगे, थोड़ी सी बाइक में काम बाकी है, बस वो सब करेंगे एंड देन वी आर ऑफ। तो अभी हम जा रहे हैं मुनरका, दिल्ली के अंदर HDFC बैंक किसी काम से। एक बार वो काम ख़त्म होता है तो हम सोच रहे हैं वहीं से द्वारका निकल जाए वापस सैम गैराजेस, जहाँ पे हमें 2-3 काम कराने। एक तो जितने भी ऑयल फिल्टर्स हैं उन सब के गार्ड्स लगवा लेंगे मीटियोर 350 के। और एक चीज़ जो बाद में रियलाइज़ हुई हेडलाइट का बल्ब लगवाने के बाद, वो ये कि BS6 में लाइट पूरा टाइम ऑन रहती है, तो उसका एक स्विच आता है छोटा सा मिंडा का, वो स्विच लगवा के उसको ऑन ऑफ का अरेंजमेंट करा देंगे। तो जैसे आप देख सकते हो अभी बाइक में ऑलरेडी 2 स्विच लगे हुए हैं, एक स्ट्रोब लाइट का और एक हमारा ऑक्सिलरी लाइट्स का। इसके अलावा एक छोटा सा स्विच और लगवा देंगे आगे की तरफ, जो कि हेडलाइट को ऑफ रखेगा। नहीं तो यार आप दिन की राइड में पूरा टाइम हेडलाइट ऑन रख के चलने का क्या सेंस है। एक तो बल्ब की लाइफ ख़त्म होगी, आपकी वायरिंग हवा ज़्यादा गर्म होती रहेगी, ऑल्टरनेटर पे लोड आएगा अलग, मतलब इट्स नॉट सर्विंग एनी पर्पस ना। दिन के टाइम पे आपको इतनी ब्राइट लाइट लेके क्या ही करना है। सो उसको सॉल्व करेंगे। वैसे मुनरका तक की राइड ही हमारी काफ़ी लंबी होने वाली, 12 बज रहे हैं अभी, हमें 1-1:30 बज जाएगा मुनरका पहुँचते पहुँचते। वहाँ पे ब्रांच में अपने काम निपटाते 3-4 बज जाएंगे। वहाँ से एक बार श्याम भाई को कॉल करेंगे, पूछेंगे कि मीटियोर के पार्ट्स उनके पास अवेलेबल हैं कि नहीं। मिंडा का स्विच तो आपको मोस्ट इलेक्ट्रिकल पार्ट्स, बाइक के पार्ट्स की किसी अच्छी शॉप पे मिल जाएगा। ऑनलाइन में मिल जाता है, ऑनलाइन 75 रुपये का है, शॉप से शायद आपको 50-60 रुपये का पड़ेगा। और उसकी फ़िटिंग बहुत आसान है, कई यूट्यूबर्स ने दिखा रखी है ऑलरेडी, तो कोई ऐसी रॉकेट साइंस नहीं है। आपको 2-3 प्लग एंड प्ले चीज़ों में चेंजेस करने होते हैं, दैट इज़ ऑल। बट ये है कि अगर आप बाहर से किसी एक्सपर्ट से करा लो तो आपको, अगर कॉन्फिडेंस नहीं है तो आप बाहर से करवा लो। और मुझे अभी तक सैम गैराजेस का जो काम था वो काफ़ी पसंद आया। हालांकि हम राइड पे अभी नहीं गए हैं उसके बाद से, बिकॉज स्टिल प्रेपिंग अप फॉर इट। बट ओवरऑल काम की साफ़ सफाई तरीका मैंने अपने व्लॉग में डालूंगा, अभी आपको मिल जाएगा वो। बड़ा प्रोफेशनल सेटअप था यार। तो कीपिंग दैट इन माइंड, और क्योंकि हमें बाकी के गार्ड्स वगैरह लगवाने तो जाना ही पड़ेगा एक बार, सो कीपिंग दैट इन माइंड हमें एक चक्कर और लगा लेना चाहिए। गार्ड्स, सैडल स्टे और ये ऑटो हेडलाइट ऑन के स्विच को लगवा लेते हैं। HO स्विच कहते हैं इसको ना। और भी कई वैरायटीज़ हैं इसकी। मिंडा का स्विच तो बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड है, और भी 2-3 वैरायटीज़ हैं जिसमें आपका बुलेट गुरु ने एक अच्छा ऑल्टरनेटिव दिखा रखा है। उनके पास एक पूरा डिफरेंट स्विच है विच डज द जॉब रियली वेल। उसमें आपको अलग से स्विच लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आपके एग्जिस्टिंग लाइट के स्विच में ही वो फंक्शन कर जाता है। सो दैट इज़ कूल एज वेल। बट एनीवेज आप वायरिंग तो लगवा ही रहे हो, तो नॉट श्योर कि स्विच लगवाने ना लगवाने से कितना एडवांटेज है, कंसिडरिंग कि
आप कहीं ना कहीं प्रिपेयर्ड रहोगे कि लाइट ऑन ऑफ करनी है, चाहे आप एग्जिस्टिंग स्विचेस से करो या आप नए स्विचेस से करो, वो तो आप करोगे ही। तो आई एम नॉट श्योर कि कितना डिफरेंस आता है उससे, पर ऑप्शन अवेलेबल है मार्केट में। आज हमारा पावर बैंक के साथ कैमरे की एक और टेस्टिंग हो रही है। लेट्स सी हाउ दिस वन गोज। लास्ट टाइम तो अच्छा चल गया था यार, हमने कितना 2.5-3 घंटा हमें ड्राइव में निकल गए थे, तो आराम से सपोर्ट कर गया था। ये छोटा पावर बैंक है, आई थिंक 5000 mAh का है, 10,000 का भी नहीं है, तो उस हिसाब से ठीक कर गया था। आज हमने कुछ डिफरेंट करा, आज हम बैटरी के बिना चला रहे हैं। उस दिन हमने बैटरी के साथ चलाया था, बैटरी लगी थी और बैटरी चार्ज हो रही थी। और आपको दिल्ली की सड़कों के थोड़े और मज़े कराते हैं राइडिंग शुरू होने से पहले। सो हम रोहिणी में रहते हैं, रोहिणी से हम जा रहे हैं साउथ दिल्ली की तरफ, मनेरका। जैसे मैंने पहले बताया, HDFC ब्रांच पे हमें कुछ काम है, वो काम निपटवाएंगे। बहुत टाइम से पेंडिंग चल रहा है। और देखते हैं यार, उस साइड भी कोई हो बुलेट का अच्छा मैकेनिक, तो वहाँ भी कुछ करा सकते हैं। मिंडा वाला काम तो करवा ही सकते हैं, अगर दूसरा ना भी हो तो अभी के लिए। कंजेशन तो बहुत हो गया यार, रोहिणी पीतमपुरा साइड में, वेस्ट दिल्ली में पूरा ही कंजेशन बहुत ज़्यादा हो गया। वर्किंग डे हो, वीकेंड हो, यही हाल मिलेगा आपको ट्रैफिक का ना। आपको दिख रही होगी रिफ्लेक्शन, लाइट तो बहुत अच्छी आ रही है। अच्छी जी नाइट आएगी, पर अब वही बात है कि इसको ऑन ऑफ रखें तो बेस्ट रहेगा ना, ऐसे ही चलाए रखने का क्या पर्पज़ है। और इसका DRL तो है ना, वो आपको दिखता ही है एनीवेज। मुझे समझ नहीं आया BS6 में हेडलाइट ऑन रखने का क्या पर्पज़ था, डजंट मेक मच सेंस। सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देख रहे हो तो आपको DRL मैंडेटरी कर देनी चाहिए, टेक्स लेस पावर, इट कंज्यूम्स अ लॉट लेस पावर, ज़्यादा विजिबल होती है।